कर्नाटक के हुबली में भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बारिश के कारण कई जगहों पर जल जमाव हो गया है, जिससे सामान्य जीवन प्रभावित हो रहा है। वहीं जल जमाव होने से सड़कों पर चलना मुश्किल हो गया है। वहीं भारी बारिश को लेकर स्कूल कॉलेज का आज बंद कर दिया गया है।